क्या आपको सर्दी जुकाम और खांसी ने परेशान कर दिया है? तो चलिए आज हम बताएंगे आपको जुगाड़ू हकीम के देसी नुस्खे जो आपके लिए बेहद फ़ायदेमंद होंगे। तो चलिए जुगाड़ू हकीम के देसी नुस्खों की तरफ। मौसम बदलने, ठंडा पानी पीने या भीगने से सर्दी जुकाम हो सकता है। तुलसी, अदरक, काली मिर्च, लौंग और थोड़ा सा गुड़, इन सबको पानी में उबालें और दिन में 2 बार पी लें। 1 चम्मच शहद में कुछ बूंदें अदरक का रस मिलाकर दिन में 2 बार चाट लें। खांसी में तुरंत राहत मिलती है। गर्म पानी में अजवाइन डालकर भाप ले सकते हैं। इससे नाक खुलेगी, खांसी भी कम होगी। एक ज़रूरी सूचना सुन लें। ठंडा पानी, आइसक्रीम और तली भुनी चीज़ें बिल्कुल न खाएं। आराम करें और अगर बुखार या सांस लेने में दिक्कत हो तो अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलें, क्योंकि देसी नुस्खे नॉर्मल बीमारियों के लिए होते हैं, ना कि बड़ी बीमारियों के लिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और हमें कमेंट करना। ऐसी नुस्खे देखने के लिए जुगाड़ू हकीम को सब्सक्राइब भी कर देना।